हेलो फ्रेंड्स, अभी रिपेयर एंड ट्रेनिंग में आपका स्वागत है। ये मेरे पास आईफोन 8 है जो शॉर्ट है। अभी देख लो आप, ये कैपेसिटर ये शॉर्ट है। जैसे कि आप देख लो, यहाँ पे जो 4 कैपेसिटर है ये बिल्कुल फुल शॉर्ट आ रहा है हमारा VBH का लाइन, VCC मेन। तो अब हम क्या करेंगे, हम इसकी शॉर्टिंग जो है विदाउट DC मशीन के हटाएंगे। उसके लिए हमें क्या चाहिए, हमें एक USB चाहिए, USB केबल, और हमें USB को उस जगह पे कनेक्ट कर देना है जहाँ पे हमारा लाइन शॉर्ट आ रहा है। बस इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो हमारा लाइन है वो CPU और NAND के अंदर ना जा रहा हो। तो मैं अब क्या करूँगा, इसको शॉर्ट वाले लाइन से कनेक्ट कर दे रहा हूँ, और उसके बाद मैं इसको एज ए DC मशीन यूज करूँगा। ये मैंने इसे कनेक्ट कर दिया है। अब मैं क्या करूँगा, इसका जो एरिया है उसमें फुल रोजिन अप्लाई करूँगा। जैसे कि देख लो, इस एरिया में मैंने रोजिन अप्लाई कर दिया है। और अभी आप देखना, मैं इसमें अभी USB के थ्रू शॉर्टिंग फाइंड करूँगा। जैसे कि आप देख लो, हमारा ये जो कैपेसिटर है ये मेल्ट हो चुका है। मैं एक बार जूम करके आपको दिखा देता हूँ। ये देख लो आप, ये कैपेसिटर हमारा मेल्ट हो चुका है। अब मैं इसे रिमूव करने वाला हूँ। मैंने इस कैपेसिटर को अभी रिमूव कर दिया है, और जो हमने USB कनेक्ट कर रखा था उसे भी डिस्कनेक्ट कर देता हूँ, और चेक करता हूँ कि हमारा जो फ़ोन पहले फुल शॉट आ रहा था वो शॉर्टिंग रिमूव हुई नहीं हुई, और हमारा जो हैंडसेट है वो ओके हुआ या नहीं हुआ। जैसे कि आप देख लो, हमारा जो लाइन शॉर्ट आ रहा था इस पे अभी 300 कुछ रीडिंग आ रहा है। अब हम फ़ोन को ऑन करके देखते हैं।